मानी कि ना लेकिन करा था जी तो करब बेचा करवा। हाँ भैया सड़ुनिया छोड़ के अइले। हाँ छोड़ ओड़े अइलियो ने कोनो दिक्कत ना भइल ने? नहीं कोनो दिक्कत ना भइलो ना खिया पिया देली जौन जौन कहानी और कहानी हम वैसे चला घर छोड़ दा हमार पढ़ाई उढ़ाई चालू हुए लगले तब वैसे छोड़ देली। चल ठीक है बैठ। ठीक है भैया थे तुमसे पर्सनल बात कहे रहा है। कौन बात काहे रहा है? हमें थे लड़की से प्यार हो गया है। कौन लड़की है रे? वो हमार जान है बहुत निक काम लगेले वो हमें पसंद करेले। कौन लड़की बतइबे? वो जौन भौजी के बहनिया ना लानी है हैं वो है। अरे सरऊ लेके हम झलते है तू लेके झलवा। अरे नहीं है भैया हम जेल अब नहीं सारे ये घर के लड़की ना आई। नहीं भैया ऐसे ना करा हमार जान है हम बिना उनके बिना रह ना पाई। नहीं कहूं हमारी जाब जहर खा ले बगैर हमारा शरीर उनसे दूसरे घर का रही चल जाए लेकिन उन आदमी के घर का है। नहीं भैया ऐसे ना करा यार। अरे यार भैया हमारे ब्याह करा दिया यार हम बहुत पसंद ना यार भैया हम करा दिया यार ब्याह हम तो यार गोल धरते यार भैया हमारे करा दिया यार ब्याह हम हमारी जान अगर हम ना हम जहर खा के। अरे सरवा जहर खाई मरी जल्ला भी मर अपना हमार फायदा रे सार मर जल्दी चमन जा चली श्रेणिया हार जाई। अरे यार का करिए अब जाई फारे के चढ़ाई भैया कहले चल बात करे थी दादा से। भैया चाहे जैसे मना लिया है। ए दादा दादा अइबा दादा का रे बड़ी के आओ बेटा। हाँ बात है बताओ। प्रणाम बाबूजी। ये देख अरे आज बड़ा पैर और छुअत है। क्या करी सोचलिए इतना दिन के बाद मिले थे ये कान कौन लड़की पसंद कैले है? अरे कौन लड़के पर मन गईले है रे? वो जो हमार सड़ोइया ना है हाँ एक दिन लेके गए घुमावे वही कान कैसे पसंद कर ले। अरे बाजे एकठे लइके झलता है यान एकठे तहू झलवैया है का। वह मुँह का था लेकिन मानल ना सारी। अरे मारे झलवैया है तहू। अरे बाबूजी ऐसा ना करा हम झेले थे बांच दियो झेली यही नाते हम मिना करती मानत ना है लेकिन दूध खरती तीर्थ यात्रा का चल गेली तुम्हें बात करे कुल करे लगला। का करी समझाओ थी मानत ना है तहू लेकिन बड़ा भाई समान है एक समझा ना पौले तहू बार लफुआ है। समझौली लेकिन मानल ना आई। करे भाई मान जाते काहे ना। हम ना बाबूजी हम नहीं हालांकि बाबूजी क्या बात है आज कुल मिले पैर छुआ था यार। का भेल बाबू आज देखते नहीं का कर थयान का कहिने है? अपने फड़वैने के फादे करे फड़वैने के फादे तुआ बियाह वो कर कहा थयान करे के है? आई है छोटका है। हम ना पहले में लगातार बाबूजी जब आप गई है ना इस साल जब से आए लानी हूँ तब से ताकि झांका लगे रहा ली तो देख ले आले का हम दो दिन देख लिया ली देख लिया सारे मिना करता लेकिन मानल ना है। अरे वहाँ चो तो अगर फाते फादी ना होई। अरे बाबूजी ऐसा ना कर हम मर जा अगर हम मना मिली। अरे सार मारी मानो ना का मर का जा अरे बाबूजी ऐसा ना करा वो हमारी जान पर आ रही है। अरे, अरे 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 ये परवाना मर जाएगा लेकिन हसीना को नहीं भूलेगा। इतना मारे जब तक मैं मर ना जाऊँ। मर आई लेकिन रहा दे बेचारे के फादी करे। अरे बाबूजी सारी मरद तमाम नंबर लगत ने। अरे नंबर लगाओ दे नहीं बाबू समझत ना है ना आप ये सार खाली आई है। रहा दे अब मैं चाहे जितना मारना हम नहीं बियाह कर जान लिया। अगर हम लवंडी सार खाली छेड़ा जाए जाए बाहर सुन लेकिन क्या करें घर रख ले आली है देखा कर दूं जाओ एक खर्च रख ले आली दोनों मिला बिगड़ गई है गारे क्या करी सारे ना लाई निकल गया समझाओ ताली करो ना समझने ऊपर बियाह तो कोनो कीमत भी ना हो। यार बाबूजी हम ही बियाह करा नहीं बाबू के बियाह नहीं करे सारी और बियाह तो कदम ना हुई और ते का चुल्ला थे। अरे नहीं बाबू हम कहां चला अगर बाबू हमारे बियाह है ना ये मर जा अब भूत बन के सबके पारी पार पेला। अरे नाक ने कटा गऊंगा में बाबू। ना हमार बियाह में करा हम तार गड़वा जाएगी। अरे तो खड़ा हो तोर बियाह से करा दे ठीक है बस। हाँ बाबूजी करा दिया पंडित बतलावत है अगर करिए बियाह कर सकती हैं तो कह दे ठीक है। हाँ ठीक है लेकिन करा दिया। हाँ ठीक है कहा तू झेला करो। अरे भैया ना झेल तू भाजी मोर के कहले है तू ना झेल पावत बात लेकिन हम झेल ले हमसे पत्रकार है तो एक धक्का मार जो काम सुन एक जने झेला थन लइके अब तहू झलवैया है लेकिन बता का होई हम झेल ले लेकिन हमारा बियाह वहीं करावा हम ना जाए नंबर उड़ जा हम डाल लिया। लेकिन मैंने देखा भाभी मई तब तुम्हारा नंबर लगी तो सारे अपन नंबर लगाओ चक्कर में एक मिला फाट पगला है
ये तो पागल है ये के चक्कर छोड़ा। पागलता का तब पगला थे। अरे बाबू हम कहाँ पकड़ाए, हम तो बतावत थे। हाँ तो शांत रहते हैं। चल अच्छा तो भी आप करवाओ। ठीक है चल। हाँ हमारा ब्याह करा दिया। बैठा अच्छा बैठा दादा चलो बैठा बैठा बाजी पनी नहीं लाई बाबूजी। लगे फूल मिलावत है। हेलो हाँ समधी जी, कहा थी अपनी बिटिया को ब्याह हमारे बेटे को फतवा करबा करबा। अच्छा हेलो हाँ समधी जी, ऐसे खुशी वाली बड़ी बात का है भाई। अपन कह देवा सही रही, दोनों बिटिया के लगे रही हैं मिल जुलाई के। और का हेलो हाँ एके तब हम का समझी रिश्ता पक्का। ठीक है तो कहिया आई? एक हफ्ता बाद सोचा थी आई। नहीं बाबूजी एक हफ्ता बाद ना है बिहार ना चला। तेरे सारे तो नहीं हमें जल्दी गया हम बिहार ना चला। बाबू बेइज्जती करा ढारी पूरा जान लिया। अरे तो नहीं चुप रहो बतियावे देबा। बतिया अच्छा बतिया। तो कहिया आई? एक हफ्ता बाद। कहा थी बिहार ना चला नहीं तो जान लिया मर उड़ जाब हम। ये लड़कवा ना माना था, कहा तो बिहाने चला तो बिहाने आई। ठीक है बिहाने आई तब ले आई के। हाँ ठीक है। चला ठीक है, तब जब लड़का ना माना था तो बिहना आवा भाई। और का चला ठीक है आवा। बेदर्दी जगह दे के अरे जगह दे के चले गए। अरे खलबा उतार रहे हम। जरम बाबू जियत रहा हाँ जियत ही मदवा जियत रहा प्रणाम बाबूजी। जियत रहा। वाह और समझी जी बढ़िया है। हाँ सब बढ़िया सब बढ़िया। और आपन सुना। बढ़िया है सब। का बढ़िया देखत हो का कइले हो। यह एक है दिखाई है लड़कवा है अगला लाल है। हम ना है हवन अच्छा है तो नहीं जान। हम ना जान तो यार तू पहले ना देखत हो। हम ना जान तो। हाँ सही बात। यो पार वैसा नहीं करत है। करिया से वैसे लगा थे। और लड़कवा समझी जी हमार बढ़िया है। हाँ देख रहे तो ठीक है ठाक लगा था। ठीक है लेकिन सार बहुत हरामी है। और बतावा। बढ़िया है। और लड़कियां कहाँ हैं? अरे पानी उनी पिएबा खाली बस बचेबा करबा। पानी लात रे ने बड़ा प्यासल है। अरे आवत ही मछली लेके आवत है तो पियासा ना है। ले आ भाई ने पनिया ले आ। मत डीजर हाँ कि ठेला रहा है। 2022 वाली है वो टेंशन ना है। अच्छा हम बुढ़ा गिरी तो जानी ना तो बताइए। दुनिया लइका ना समादम दिक्कत उकर ना भइल ना। अरे पहले पानी मंगावा प्यास लग रहा है दिक्कत ना भाई। डर प्यासा लगा। पिया हो पानी। नया ओपन किया। लिया बाबूजी पनिया। बाबूजी के हो। और नहीं ठीक है बाबूजी। और बाबूजी बढ़िया है। ये देख ला अपनी दरबार के। अरे उन्नत जनता है और कौन दिक्कत। अरे बाबूजी हैं का। ना तार मौसी है। अरे बाबूजी हम तो तीनों ना पहले का चिन्हबा बेकार ही लगे मैंने। कहो मेरे मजा काटत हो। पहले पानी पिया तो बता दे तू। पनिया पीते है डाला दूध डाला लगा भाई का ले नहीं खा देखा। ए नहीं दी सारी
यह पता नहीं कौन और पानी बाबू पी देख ले लड़का हमारा है लड़का ठीक है ठाक है, सब बात ना है। कुछ बाबू ना कैसे जान पढ़ ले पूछो बा? उसको दुकान पूछ के आओ दुकान लाई नहीं बैठे रहो दादे बगले अरे बलैबा अब आओ बहनी तो हमारे लायक नगर के पटोलिया पहले जाना तो भी आवा ना पड़े अरे बुढ़ौती में ये कुल काबा देख जानते का कांता और बतावा देखा ये घर लड़का पढ़ ले आवा। दिया 10 का पेपर चला ली बोर्ड परीक्षा का पास हो गई पास ना एडमिशन फेल हो गेले ए सारी कुछावा जाग ना भाई को खुले में जान थोड़ा का करी हाउ कराला जान ना होगा भाई गिरा बुढ़ौती ना जान थोड़ा नहीं फेल ना भले के पास बहुत वैसा ना हम जानत ना राली ना ते नहीं सदा हो गए बहुत चला ठीक है अरे कैसे तुम ये कोई जाती है अरे का वाला निकल गया अरे भैया बिहावा हो जाए ना ऐसा सीट करब ना कि भौजी भरे ना सीट का पावता हमने सीट कर दे तू का सीट करवा मर चल जा तू कमाए के बाद हमरे तो समय समारे परी नहीं हमारे घरे आ रहा है बात तो चीज करे कि तूने अपने लड़ाई आ रहा पहले ही बतावा। हमने जो सुना सुना और बताओ लड़के के बारे में जवन पूछ ले तारे सामने था अच्छा लड़के खाना बना दो लेकिन तू तो खाना बात बनाई बैठे और बहनी क्या तकले पढ़ ले एमए करत ठीक है एमए कर तो बढ़िया है पढ़िला बढ़िया पे अरे बाबू जान था में मतलब का होला ना जन तब पूछा था ही ये पकौड़ी पकौड़ा बनेंगे और का बस साबुन बनाती जान से ना कुछ है का बना ली हो कुल चीज बना ली अरे कुछ चीज का बना ली कुल बना ली पूरी सब्जी खाना दाल चावल खीरिया उरिया बना ले लेकिन ना कुल बना ली अच्छा कोहड़ा कटार बना ले लू कि ना बना ले लो तारे तान बना कोहड़ा कटार बना दे लू हाँ तो बना ले लू और बतावा। अरे अब का बताई ये जवान है कि हमार हमारी भाई राज जाकर ये सारे हमारे काम कर रही है ना ही था बड़ा तू है बड़ा ही है अरे हुआ है बड़ा मौके बड़ा है कि बड़ा रहने हमारे बाबा बाबू घर आना है है। कि पापे छोट रहना है अच्छा लेकिन तो थोड़ा जानते हैं आप समझते हैं कि लौचिया है लेकिन सरिया का क्या उठे थे और बहुत ठीक से आओ ठीक है ठीक से रहा ना हाँ ठीक से राजी का बताई कैसे ठीक से रही। अरे तू नहीं घरे चला पानी वानी हम की दी चला बाबूजी थोड़ा काम हम रहा अनी हमरो सेवा पानी कहले अब जनते हवा दिक्कत होले की अरे पुरानिया में नहीं है बाबू को हम खारिज मार दी है ना राते जो है दिक्कत होले तो थोड़ा उठा बैठा या राम राम अरे खुद है ठीक है कौनो बात है रही जाकर बाबू अरे हम बतिया पूछवा ना समझला का समझा थे पूछना नहीं बाद में दिक्कत हुई और ना बतावा तो इसका क्या है लेकिन अब ये कुल पूछबा पूछनी जरूरी है तुम्हारे यहाँ चला तू ये कुल हमारे यहाँ ना चला जौन है अरे भौजी सोचली पूछ ली अब ऐसा कैसे पूछ ली? जमाना कैसा है हाँ तो हमारे गांव में ये कुल ना चला जौन है अरे तू नहीं जाए इतना गर्म होता है ना ही हो कोनो पूछे वाली बात ही है। अरे बाबूजी कहो तू पतरिया कैसे कहा था वा और पहली खाना वाना बना ले लू हाँ बना ली बना ले बना ली अब तो बढ़िया है हमें जान ला हमारे बाबूजी के ने बहुत पसंद है तुम्हारे बाबूजी को पसंद है अरे बाबूजी को तू ना पसंद है अरे वह भरतवा पसंद है उन्हें पहले वहाँ बैठा तो अरे अरे अब जान तो बिया हुई भोजी ले छोट लड़का बैठा था मतलब आपके उनसे शादी है नहीं अरे उसे काम तो बैठा था बैठा था पहले हम ही बतिया तुम दोनों कुछ बच्चे हुआ ये बियाह हुआ थोड़ी ना महल है कोई अरे ना ही मतलब वो बतिया हुआ था अरे बाबू ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करा तुम्हारे जो बातचीत करे को सामने बैठा और बतावा का बताई हाई कोल पहले वाले हो कि ना दिखाओ दीदी का अरे गाँव का था
कहा आई कुल जमाना तुम्हारे के यहाँ चलत हुई कुल हमारे के यहाँ ना चला अरे भौजी गरमा गरमात ना हुई। ज्यादा बोला क्या? नहीं ठंडा हो गई डाल ले से हम मामा ले बता दे दी कहो बहनी इतना हरामी है कैसे घरा राहत रहा लो अरे तो कंट्रोल कैले रही ने सिनोक चढ़ के हमेशा तांडव करत रहीला नहीं कैसे झेलत हो वो नहीं कहा थे उन्होंने बहुत 3-4 महीना का तू देला और सही कपार में तो पता चला के झेला ला काहे ना झूठ बोला था हम घर लाली दे देना रानी सिनो बढ़ गया तानी टैक्सी ले जय करवा का बजाऊला चांदो तब तक हूं जा दिया हां नहीं है याव चला जा अपने दादा प्रयास जा करिया तोड़ दाने रे मैया और क्या करावा एक सारे के काली लइनिया बहुत मारत गाल रुवाजिन आवे त जाय के जान लंगे कोना काला बना रे मैया हालत बहुत खराब दादा किया क्या जल्दी से लड़की देखेगा हेलो दोस्तों नमस्कार जय सिया राम। अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। और भैया देखा ये सड़ुआई बनल लानी या भैया के और हम इनके जो है पत्नी बनल लाली तो जैसन रोल रही तो आप सब जो है कमेंट करिए